मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में कफ सिरप के कारण 20 बच्चों की मौत के बाद दवा कंपनी के मालिक रंगनाथन को गिरफ्तार कर लिया गया। चेन्नई पुलिस की सहायता से मध्य प्रदेश पुलिस ने यह कार्रवाई की। मिली जानकारी के अनुसार कंपनी मालिक रंगनाथन को तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई से गिरफ्तार किया गया। मासूम बच्चों की मौत के बाद कंपनी मालिक रंगनाथन फरार था। पुलिस लगातार उसकी तलाश कर रही थी। इसी कड़ी में पुलिस ने आज सुबह उसे अरेस्ट कर लिया है। रंगनाथन को आगे की जांच के लिए सुंगुबर छत्रम ले जाया गया है। इस घातक लापरवाही के बाद राज्य सरकार ने श्रीसंस फार्मा के सभी उत्पादों पर प्रतिबंध लगा दिया।